देखो भाई, मैंने एपिसोड तो अपलोड कर दिया था, बट आप लोग जान सकते हैं एपिसोड ऑटोमेटिक डिलीट हुए हैं। तो इसमें क्यों डिलीट हुआ है ये आप बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप लोग बहुत ही समझदार हैं। तो जिसको भी एपिसोड अभी देखना है फ़िलहाल, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, क्योंकि एपिसोड आगे का आज का एपिसोड मॉर्निंग में मैं अपलोड करूँगा। अब भी मैं नहीं कर सकता, मेरा कुछ पर्सनल रीज़न है, यूट्यूब के कानून का उल्लंघन हो रहा था। इसलिए एपिसोड जिसको भी देखना है वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, और अगले दिन फिर इसी टाइम पे अपलोड होगा। मॉर्निंग में एपिसोड आज का अपलोड कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होगा मॉर्निंग में, बट अभी थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है। तो मिलते हैं एपिसोड के साथ अगले दिन मॉर्निंग में। जिसको भी अभी देखना है वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड कमेंट बॉक्स दोनों में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया हूँ, फटाफट टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले।